हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारा यूट्यूब चैनल यूपीएससी क्यूबर में। आज हम आपको सिखाने जा रहे हैं 3x3 क्यूब 1 मिनट्स में कैसे सॉल्व करें। ओनली 1 मिनट्स में 3x3 क्यूब कैसे सॉल्व करें। पहले हम देखते हैं किससे हम किसको डिनोट करते हैं। आर से राइट, एल से लेफ्ट, यू से अपर, डी से डाउन, एफ से फ्रंट, बी से बैक, एम से मिडिल। ठीक है, तो हम स्टार्ट करते हैं। 3x3 क्यूब में हम क्या करते हैं, पहले हमको ना फर्स्ट लेयर बनाना होता है। पहले हम फर्स्ट लेयर बनाएंगे, फिर हम सेकेंड लेयर बनाएंगे और फिर थर्ड लेयर बनाएंगे। ठीक है, पहले हम इसको खराब करते हैं, फिर इसको सॉल्व करके दिखाएंगे। आपको इसमें ध्यान रखना है कि इसमें ना हमारी जो ये बीच का जो मिडिल पीस होता है, ये अपनी जगह से कभी मूव नहीं करता। जैसे ये 6 होते हैं, 1 2 3 4 5 6, ये एच पीसेज कहलाते हैं। ये 1 2 3 4 ये एच पीसेज कहलाते हैं। और ये जो है 1 2 3 4 ये कॉर्नर कहलाते हैं। ठीक है, पहले हमें प्लस बनाना होता है। हम अगर वाइट से शुरू करेंगे तो पहले हमको यहाँ पे वाइट प्लस बनाना है, फिर हमें कॉर्नर सॉल्व करना है। ठीक है, अब हम देखेंगे, देखिए ये क्या है। पहले हमको वाइट ढूंढना है, तो वाइट कहाँ है, एच पीसेज में वाइट कहाँ है, एक ये रहा। तो ये देखिएगा, ये दोनों मैच कर रहा है, ये दोनों मैच कर रहा है। और वाइट कहाँ है, ऊपर है, तो इसको ऊपर कर देंगे। आपको किस टाइप से मिलाना है, वाइट वाइट, ग्रीन ग्रीन। ठीक है, यहाँ पे होगा वाइट वाइट, ऑरेंज ऑरेंज, वाइट वाइट, ब्लू ब्लू, वाइट वाइट, रेड रेड। तो हमारा एक मैच कर चुका है। अब दूसरा एच पी ढूंढते हैं। ये वाइट है, ये कौन सा है, रेड है, तो इसको रेड के पास ले जाएंगे। ये देखिए, रेड के पास ले गए। इसको अगर हम ऊपर मूव करते हैं तो आप ये देखिएगा कि ये उल्टा है। वाइट हमारा ऊपर होना चाहिए जो कि नीचे है, और रेड हमारा नीचे होना चाहिए जो कि ऊपर है। ठीक है, ये देख सकते हो। तो इसके लिए एक फॉर्मूला होता है, DLF। पहले हम इसको नीचे करेंगे। डी से क्या होता है, क्या बताया था आपको, डी से डाउन, डाउन को इस तरफ। ये देखिए, डी से डाउन, डाउन को इस तरफ, डाउन को इस तरफ। ये देखिए, डी से डाउन, डाउन को इस तरफ किए। एल को ऊपर, एल को ऊपर, एल को ऊपर करेंगे। एफ से फ्रंट, फ्रंट को इस तरफ, फ्रंट को इस तरफ। ये देखिए मैच हो गया। ये हमारा पहले से था, इसको इस तरफ कर देंगे। तो देखिए रेड रेड, ये ग्रीन ग्रीन, ये दोनों मैच हो गया। अब तीसरा एच पीसेज खोजते हैं जिसमें वाइट हो। ये देखिए, हमारा ये तीसरा एच पीसेज है, ये वाइट है। वाइट कहाँ जाएगा, वाइट ऊपर जाएगा, वाइट ऊपर जाएगा, तो इसको हम ऊपर कर देंगे। ये दोनों मैच कर गया और वाइट भी मैच कर गया। ये देखिए, ये कौन सा हमारा ऑरेंज ऑरेंज मैच कर रहा है और वाइट नीचे में है, तो इसको ऊपर मूव कर देंगे इस तरीके से। तो ये देखिए, अगर वाइट उल्टा होगा, जैसे वाइट यहाँ पे होता, जैसे अभी हम आपको दिखाते हैं। ये देखिए, जैसे वाइट हमारा नीचे होता, ऑरेंज ऊपर होता, तो इसके लिए क्या करते हैं हम, पहले इसको नीचे करते, ये फॉर्मूला लगाते, DLF। डी को इस तरफ, एल को ऊपर, एफ से फ्रंट को इस तरफ। ये देखिए, हमारा ये प्लस बन गया और ये सारी सभी एच पीसेज मैच हो चुकी है, देख सकते हैं। ठीक है, अब हम कॉर्नर सॉल्व करेंगे। कॉर्नर में हमें ये ध्यान रखना है, देखिए यहाँ पे कौन सा कलर है, वाइट आएगा ऊपर में,
ब्लू लेफ्ट साइड में, ऑरेंज राइट साइड में। अब हमें ढूंढना है कि ऐसा कॉर्नर पीस कहाँ पे है, वाइट ब्लू ऑरेंज। ये देखिए वाइट ब्लू ऑरेंज। हमें अगर इसको यहाँ पे एक कॉर्नर, इस कॉर्नर को सॉल्व करेंगे तो इसके नीचे में वो पीसेज को पहले लाएंगे, ठीक है। तो इस पे यहाँ पे सॉल्व करना है तो इसके नीचे लाएंगे। हमें ये ध्यान रखना है कि वाइट किस तरफ मूव कर रहा है, वाइट ये किस तरफ है, राइट साइड है। अगर वाइट राइट साइड होगा तो ये फॉर्मूला लगाएंगे कॉर्नर के लिए, डी एल डी एल। अब वाइट अगर लेफ्ट साइड होगा तो डी आर डी आर, उल्टा करते हैं हम, राइट होगा तो डी एल डी एल, लेफ्ट होगा तो डी आर डी आर। तो चलिए इसे सॉल्व करते हैं। इसको हमें यहाँ पे सेट करना है, तो डी से डाउन, डाउन को इस तरफ, एल को नीचे, एल को नीचे, डी से डाउन, डाउन को इस तरफ, ये दोनों मैच कर गया। एल से लेफ्ट, लेफ्ट एल को ऊपर। ये देखिए ये हमारा कॉर्नर सेट हो चुका है, ये हमारा कॉर्नर सेट हो गया, देख सकते हैं आप। अब हम नेक्स्ट करेंगे, नेक्स्ट ढूंढते हैं कौन सा, ये वाइट रेड ग्रीन। ये कहाँ पे है, ये रहा, वाइट रेड ग्रीन यहाँ पे आएगा। इसको यहाँ पे सेट करना है तो इसके नीचे में ले आए हम पहले। ये वाइट किस तरफ मूव कर रहा है, ये लेफ्ट साइड मूव कर रहा है, तो हम क्या लगाएंगे, डी आर डी आर। तो डी से डाउन, डी से डाउन, यहाँ पे सेट करना है, आर को नीचे, आर को नीचे, डी को इस तरफ, डी को इस तरफ, आर से राइट, राइट से ऊपर। ये देखिए ये हमारा कॉर्नर मैच हो चुका है और ये कॉर्नर भी हमारा मैच हो गया। अब तीसरा ढूंढते हैं, वाइट रेड ब्लू। ये कहाँ पे है, वाइट रेड एंड ब्लू, वाइट ऊपर, रेड इस तरफ, ब्लू इस तरफ। यहाँ पे सेट करना है तो इसको नीचे ले आएंगे, ठीक है। क्या लगाएंगे, ये वाइट राइट साइड में है तो डी एल डी एल, डी से डाउन, एल को नीचे, डी से डाउन, एल को ऊपर। ये कॉर्नर हमारा सॉल्व हो चुका है। अब हम देखेंगे कि एक और हमारा कॉर्नर जो सॉल्व नहीं है वो वाइट पीस कहाँ पे है। ये देखिएगा आप, ये आपको यहाँ पे कहीं नहीं है, ये ना नीचे में होगा। ये देखिए ये डाउन में है, तो ये अगर डाउन में होता है तो ये सॉल्व नहीं हो सकता ऐसे। तो पहले हम इसको फ्रंट में लाएंगे, वाइट को हम फ्रंट में लेफ्ट या राइट में लेके आएंगे। तो इसको क्या करेंगे, एक बार इसको नीचे मूव करके और 2 टाइम्स मूव करेंगे इस टाइप से, और फिर इसको अपनी जगह पे फिट कर देंगे। ये वाइट ऊपर आ गया। इसके लिए क्या बताया था, अगर वाइट राइट साइड में हो तो डी एल डी एल, तो डी से डाउन को इस तरफ, डाउन को इस तरफ, डाउन को इस तरफ, एल को नीचे, एल को नीचे, डी से डाउन को इस तरफ, डाउन को इस तरफ, एल से को ऊपर, एल को ऊपर। हो गया ये देख सकते हैं आप, हमारा ये फर्स्ट लेयर सॉल्व हो चुका है, ठीक है। अब हम करेंगे सेकेंड लेयर। फर्स्ट लेयर हमारा सॉल्व हो चुका है। अब सेकेंड लेयर में पहले हम एच पीसेज को सॉल्व करेंगे। ये एच पीसेज जो है, एच पीसेज को अपनी जगह पे सेट करेंगे, ठीक है। हमें अब इसको मैच करना, देखिए ये कौन सा कलर है, ऑरेंज, ये कौन सा है, ग्रीन। तो ऑरेंज ये मैच नहीं कर रहा है, पहले इसको मैच करेंगे। ये मैच कर रहा है, नहीं कर रहा। ये मैच कर रहा है, ऑरेंज ब्लू है। ये देखिए ऑरेंज ऑरेंज मैच कर गया, ठीक है। नीचे क्या है, ब्लू। तो ऑरेंज एंड ब्लू है तो ऑरेंज इस तरफ आएगा, ब्लू इस तरफ आएगा, तो मतलब हमें लेफ्ट साइड में सेट करना है। इसका फॉर्मूला होता है एफ आर एफ एल एफ एल।
ठीक है। अगर इसको लेफ्ट साइड सेट करना है तो ये फॉर्मूला लगाएंगे, एफ से फ्रंट, एल को नीचे, एफ को इस तरफ, एल को ऊपर। एफ से फ्रंट, एल को नीचे तो एल को नीचे, एफ से फ्रंट, फ्रंट को इस तरफ, एल को ऊपर, एल को ऊपर। ये देखिए ये हमारा कॉर्नर बिगड़ चुका है। इसके लिए मैंने आपको बताया था कि वाइट अगर लेफ्ट साइड में हो तो डी को इस तरफ, आर को इस तरफ, डी से मिलाने का, आर से ऊपर करने का। तो ये हमारा एच पीसेज मैच हो गया सेकेंड लेयर का। सेकेंड देखते हैं हम, दूसरा पीसेज कहाँ पे, ये रेड है, रेड से रेड मैच नहीं कर रहा, ये रेड से रेड मैच नहीं कर रहा, ये भी नहीं कर रहा। ये देखिए रेड से रेड मैच कर गया। इसको हमें यहाँ पे सेट करना है, राइट साइड में सेट करना है। तो ये फॉर्मूला लगाएंगे, एफ आर, एफ आर, एफ को इस तरफ, एफ को इस तरफ, आर को नीचे, आर को नीचे, एफ को इस तरफ, एफ को इस तरफ, आर को ऊपर, आर को ऊपर। ये देखिए ये हमारा कॉर्नर ब्रेक हो गया। ये अब हमारा राइट साइड में है, तुम क्या किए थे, राइट साइड में है तो इसको इस तरीके से डाउन मूव करेंगे। यहाँ पे सेट करना है तो इसको नीचे करेंगे, इससे इसे मैच करेंगे, फिर इसको ऊपर कर देंगे। अब हम नेक्स्ट पीस खोजते हैं। अब आप देखिएगा ये मैच तो कर रहा है, पर ये नीचे में क्या है, येलो, पर ये येलो यहाँ पे आएगा ही नहीं, तो मैच ही नहीं करेगा। हमें क्या चाहिए, ऑरेंज एंड ग्रीन। ऑरेंज एंड ग्रीन कहाँ पे है, यहाँ पे। ये पीछे यहाँ पे सेट हो रखा है, ये पीछे यहाँ पे सेट हो रखा है। तो हम क्या करेंगे, कहीं से भी ये स्टार्ट करेंगे, इसके सामने में रख के ये एफ आर, एफ आर, ठीक है। एफ से फ्रंट, आर को नीचे, एफ से फ्रंट, आर को ऊपर। फिर हमारा ये कॉर्नर ब्रेक हो गया, तो ये राइट साइड में है तो ये राइट साइड घुमाएंगे, फिर इसको नीचे, फिर से मैच, फिर ऊपर। अब ये देखिए ये हमारा नीचे आ गया जिसे हमें सेट करना था। ये कौन सा है, रेड एंड ग्रीन। तो किस साइड सेट करना है, लेफ्ट साइड। तो फॉर्मूला लगाएंगे, एफ एल, एफ एल, एफ से फ्रंट को इस तरफ, एल को नीचे, एफ से फ्रंट, एल को ऊपर। इस कॉर्नर को यहाँ पे सेट करना है, ये लेफ्ट साइड में है तो इसको मूव करेंगे, इसको नीचे, इसको इस तरफ, इसको ऊपर। ये भी मैच कर गया हमारा। अब नेक्स्ट देखते हैं, ये मैच कर रहा है, नहीं कर रहा है, ये दोनों मैच कर रहा है, नहीं कर रहा, ये मैच कर रहा है, नहीं कर रहा, ये मैच कर रहा है, हाँ ये मैच कर रहा है। इसको हमें इस तरफ लाना है, लेफ्ट साइड। लेफ्ट साइड के लिए क्या फॉर्मूला था, एफ एल, एफ एल, एफ को इस तरफ, एल को नीचे, एफ को इस तरफ, एल को ऊपर। अब ये हमारा कॉर्नर ब्रेक हो गया। तो कॉर्नर ब्रेक हो गया तो ये लेफ्ट साइड है तो इसको लेफ्ट साइड घुमाएंगे, इसको नीचे, इसको मैच करेंगे, इसको ऊपर। ये देखिए ये हमारा 2 लेयर सॉल्व हो चुका है। अब हम करते हैं थर्ड लेयर। अब थर्ड लेयर में भी पहले क्या करना होता है, हमें पहले प्लस बनाना होता है। क्या करना होता है, पहले प्लस बनाना होता है। इसमें देखिए आपको इसमें 3 सिचुएशन आते हैं। पहले एक बीच में डॉट होगा, ठीक, इसमें एक फिर 4 डॉट होगा, फिर प्लस बनाना होगा। एक कभी होगा फिर ये सिंगल लाइन है, ये ऐसा आएगा, ठीक है, या फिर ऐसे करके एल टाइप से आएगा। तो अगर जब सिंगल लाइन आता है या एल टाइप में ऐसे आता है तो हमको लगाना है एफ आर यू, आर यू एफ। एफ से फ्रंट, आर से राइट, यू से अपर, आर से राइट को नीचे, यू से अपर, एफ से फ्रंट। क्या लगाएंगे, एफ से फ्रंट, आर को ऊपर, आर को ऊपर, यू को इस तरफ, यू को इस तरफ, आर को नीचे, आर को नीचे, यू को इस तरफ, यू को इस तरफ, एफ को इस तरफ, एफ को इस तरफ। ये हमारा प्लस बन चुका है। अब हम दूसरी सिचुएशन में देखते हैं कि उस सिचुएशन में कैसे सॉल्व करेंगे। अभी मैं आपको दिखाता हूँ।
देखिए कभी कभी होगा ये हमारा छोटा एल आएगा ऐसे, इस टाइप से। तो इस टाइप से हम कैसे सॉल्व करेंगे, इसको ऐसे रखने का और फिर एफ आर यू एफ लगाने का। फिर से इसको ऐसे फ्रंट में रखेंगे और जो एल बना है इसको हम बैक में रखेंगे। एफ आर यू एफ जब हम करेंगे तो एक हमारा सिंगल लाइन आ जाएगा, ऐसे सिंगल लाइन। एल आ गया, एल आने के बाद एक बार एफ आर यू एफ लगाएंगे, फिर हमारा ये सॉल्व हो जाएगा। एफ आर यू एफ, ये देखिए प्लस बन गया। चलिए दो सिचुएशन से आपको मैंने समझा दिया, अब एक और देखते हैं कि जब ऐसे सिचुएशन आए तो आप कैसे सॉल्व करेंगे। ये देखिए कभी ये मान के चलिए ऐसे सिंगल लाइन आ गया, ये सिंगल डॉट, इसको अभी छोड़िए, इससे कोई दिक्कत नहीं है। सिंगल डॉट आ गया ऐसे, देख सकते हो आप, ये सिंगल डॉट आ गया। जब सिंगल डॉट आएगा ना तो हमें एफ आर यू एफ 3 टाइम्स लगाना होगा। कितने टाइम्स? 3 टाइम्स। और जब हमारा एक लाइन आता है स्ट्रेट लाइन, तब हमें 1 टाइम्स करेंगे तो प्लस बन जाएगा। तब करते हैं एफ आर को ऊपर, यू को इस तरफ, आर को नीचे, यू को इस तरफ, एफ को इस तरफ। ये देखिए ऐसे एल बन गया। अभी मैंने आपको समझाया था कि ऐसा एल आएगा तो हम एफ आर यू एफ लगाएंगे तो ये हमारा सिंगल लाइन बन जाएगा। तो एफ आर यू एफ, ये देखिए सिंगल लाइन आ गया ऐसे। तो इस तरीके से करना है। फिर एफ आर यू एफ, प्लस बन गया। अगर सिंगल डॉट होगा तो 3 टाइम्स एफ आर यू एफ लगाएंगे। अगर 4 डॉट होगा, ये डॉट 1 2 3 4, जैसे यहाँ पे 4 डॉट होगा, यहाँ पे भी डॉट होगा, तब हम 2 टाइम्स लगाएंगे। या फिर ऐसे एल होगा तो भी हम 2 टाइम्स लगाएंगे तो हमारा ये सॉल्व हो जाएगा। अगर ये सिंपल प्लस ऐसे करके लाइन एक होगा या फिर ऐसे एल होगा कैपिटल एल, तो हम एक बार एफ आर यू एफ लगाएंगे तो हमारा ये प्लस बन जाएगा। ठीक है, अब हम देखेंगे कि हमारा ये एच पीसेज मैच कौन से कर रहे हैं। हमेशा हमारे 2 एच पीसेज मैच करेंगे। ये देखिए ये मैच कर रहा है, ये मैच कर रहा है। तो जो मैच कर रहा है उसको लेफ्ट साइड में एंड बैक साइड में रखना है और फिर ये फॉर्मूला लगाना है आर यू आर। क्या लगाना है? आर यू आर। आर को ऊपर पहले लेफ्ट साइड में एंड बैक साइड में रखेंगे जो हमारा एच पी से सॉल्व है। जो नहीं सॉल्व है उसको हम फ्रंट एंड राइट साइड में रखेंगे। फिर लगाएंगे आर को ऊपर, यू को 2 टाइम्स, आर को नीचे, यू को इस तरफ, आर को ऊपर, यू को इस तरफ, आर को नीचे। अब हम देखेंगे तो हमारा ये सारे एच पीसेज मैच हो चुके हैं। ठीक है, ये देखिए ये हमारे सारे एच पीसेज मैच हो चुके हैं। जब हमारे सारे एच पीसेज मैच कर जाते हैं तब हम क्या करेंगे? कॉर्नर सॉल्व करेंगे। अब हम कॉर्नर सॉल्व करते हैं। कॉर्नर में हम देखेंगे कि हमारा एक जो कॉर्नर होगा वो अपने सही जगह पे बैठा होगा। मैं ये नहीं बोल रहा कि आपको ये सॉल्व होगा, कॉर्नर सही जगह पे होगा। जैसे येलो यहाँ पे है, ब्लू इस तरफ है, रेड इस तरफ है, तो मतलब ये कॉर्नर ट्विस्ट है पर ये यहीं पे आएगा और ये सब हमारे सही जगह पे नहीं है। तो इसको पहले हम सही जगह पे लाएंगे। उसका फॉर्मूला होता है एल यू आर यू। एल को ऊपर, यू को इस तरफ, आर को ऊपर, यू को इस तरफ, एल को नीचे, यू को इस तरफ, आर को नीचे, यू को इस तरफ। जो हमारा कॉर्नर सही जगह पे है उसको हम राइट साइड में रखेंगे और यहाँ से फॉर्मूला लगाएंगे एल को ऊपर, यू को इस तरफ, यू को इस तरफ, आर को ऊपर, यू को इस तरफ, एल को नीचे, यू को इस तरफ, आर को नीचे, यू को इस तरफ। अब हम देख सकते हैं ये अभी हमारा सॉल्व नहीं हुआ है। फिर एक बार लगाएंगे एल यू
एल को नीचे, यू को इस तरफ, आर को नीचे, यू को इस तरफ। अब हम देखेंगे कि हमारे सारे कॉर्नर सही जगह पे बैठ चुके हैं। देखिए रेड येलो ग्रीन, रेड येलो ब्लू, ऑरेंज ब्लू येलो, ऑरेंज ब्लू ग्रीन। ठीक है, तो हमारे सारे कॉर्नर अपने सही जगह पे आ चुके हैं। तो लास्ट स्टेप बाकी है बस आर डी आर डी। ठीक है, लास्ट स्टेप बाकी है आर डी करना है। तो हम सामने में इसको फ्रंट ऐसे रखेंगे, आर डी लगाएंगे। आर को नीचे, आर को नीचे, डी को इस तरफ, डी को इस तरफ, आर को ऊपर, आर को ऊपर, डी को इस तरफ, डी को इस तरफ, आर को नीचे, यही लगाते रहेंगे आर डी। अब देखेंगे कि हमारा अगर येलो ऊपर में आ गया तो ये हमारा कॉर्नर सॉल्व हो जाएगा। आर डी, अभी नहीं आया येलो, आर डी। ये देखिए ये हमारा येलो ऊपर में आ गया, ये कॉर्नर सॉल्व हो गया मतलब। तो हम क्या करेंगे, जो कॉर्नर सॉल्व नहीं है उसको फ्रंट में लाएंगे इस तरीके से, ऐसे फ्रंट में ले आए, और जो सॉल्व हो चुका है उसको पीछे कर देंगे और लगाएंगे आर डी। आर को नीचे, आर को नीचे, डी को इस तरफ, आर को ऊपर, डी को इस तरफ, आर को नीचे, डी को इस तरफ, आर को ऊपर, डी को इस तरफ। ये देखिए ये भी कॉर्नर हमारा सॉल्व हो गया। तो इसको भी हम इस तरीके से इस पीछे कर देंगे, और जो नहीं सॉल्व है उसको फ्रंट में ले आएंगे राइट साइड में यहाँ पे। फिर आर डी आर डी, आर डी आर डी, आर डी आर डी, आर डी आर डी। तो ये भी हमारा देखिएगा कि ये कॉर्नर हमारा सॉल्व हो चुका है। तो इसको भी हम पीछे करेंगे, जो सॉल्व नहीं है उसको हम फ्रंट में लाएंगे। फिर आर डी आर डी, आर डी आर डी। तो ये देखिए ये हमारे 3x3 क्यूब सॉल्व हो चुके हैं सारे कॉर्नर भी, फर्स्ट लेयर, सेकेंड लेयर एंड थर्ड लेयर हमने सीखा आज। आप ये फॉर्मूला का स्क्रीनशॉट ले सकते हैं कभी आपको अगर कोई प्रॉब्लम आए तो। ये देखिए फर्स्ट लेयर का है, आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। ये सेकेंड लेयर का है, ये थर्ड लेयर, और ये लास्ट लेयर कॉर्नर। थर्ड लेयर का ये कॉर्नर का है, और इससे पहले था प्लस बनाने का था। कैसा लगा आपको वीडियो? अच्छा लगा हो तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। थैंक यू।